ए, तोरा घरे खोजली, नासी में जाके खोजली, नदी में खोजली, तू यहाँ जो है कि गाछी में आके पत्ता मारी है तू। कहाँ कहे के है कहू ना। हमरा मन रहे आज मीट खाए के खसी के, तनी जैती लंगरा बाजार, वहाँ से अरुआ खसी के मीट लैती, तू अपना प्रेम से वो मुंह के ओठ लाली में रख के मोहब्बत से बनाई तू, हम खूब खैती दोनों गोरा मिल के गदगद हो जाती। मन है तो जाओ ना, लेना और लंगड़ा बाजार से खस के मीट ले आओ, खूब खूब ओकरा के हम भूजम बढ़िया से बनाम अपने के खियाए। जाओ ना जल्दी लेना आओ। ठीक बा, हम जा बारी बाजार। ए सुनू ना, बहुत दिन से हमर पसीना बा, खसिया के दोनों अरवा हमरा ले ले आ। ठीक है, दोनों अरवा तोरा ला और लभिया तोरा भाई वाला ले लेबो। अरे बाप रे बाप, मिटवा तो ले गली, वो तो बना उना के चराउरा दिलक कार बा ना, ओकर भईबो आवे वाला रहे, कहीं भईवा के ना तो खिया दिलक। जाए ले आज वो दिलो के आज, अगर मीट एने तो उन्हें कह दिले होई है तो हम उनका आगे पीछे दोनों फाड़ दे। बाप रे बाप, कुत्ता के लग मीट लावे, वो तो ही रह गल पी पा के बाजार वाला बड़का आड़ वाला से गाड़ का भला मरवे थे रे बाप। बाप रे बाप, लड़पुता लैलक ना मिले आई तो हमरे के गदन गदन फाड़ दे रे बाप। अरे वाह, शायद मिटवा जो है कि बढ़िया से बना देने, वहाँ के गम्मो को बैठा है, खूब गम्मो को बैठा है। अरे कथी करे बारी, खानवा निकाल के लाऊ, दोनों अरवा अपन रख ले खाए ला, खानवा लाऊ जल्दी निकाल के। बाप रे बाप, कथी ले लिया बनावेला हमरा, कहाँ कुछ ले लिया बनावेला, उधर पीपा के लुटा देली, हम कथी बना के दू अपने खाएला। बाप रे बाप, अरुआ खसी के मीट ला इंतजार करई करई तुम तबाह हो गली, कहाँ मीट ले लीजिए बना के दू। अगर बस मराने तोरा तो हम वही बेर मीट लेके दे दिलिया कि बनई है बढ़िया से, आँच लगा लगा के तू बढ़िया से बनई दे, कहे थे कि न देले हा, तोरा को मार के ठीक कर दो, तोरा चले लेकिन हम आगे बहुत मराने तोरा जो है कि हम कहलियो कि मीट बना के रखेला, ठीक है तू बना ले तो तू अपना भाई के ला भी दे रही रख दे, दोनों अरबा तो अपना ना रख ले, लेकिन मीट हमारा ला के रानी जल्दी ला ना, ये जल्दी ला ना निकाल के। अब भोसड़ी तुम यहाँ रहो, हम जो है कि यहाँ से चलते हैं, तुम अपन दोसर भत्तार खोज लो, हम जाते हैं। भैया हो भैया, आ खसिया के मीटावा नहीं आला कई आ ओही करानावा आ मरवई हो भैया, आ नहीं तो पसरी लगवई हो भैया। आ भाई रुको रुको रुको, बारह हवा के जाके खैनी लावा तो तनका खैनी लेवा। अच्छा रुक, बारह हवा आला तो जाके खैनी लावा तो जा ये रलिया भैंसी चलावे। अब बहनिया फोन केलक, जानो बनौलिया जैसे पिटलो ये चलते जाइए कि हवा तो उधर घर वाली बात से गाना वाला खैनी खाला के चुन्नो ना रखा। भैया हो भैया, बताओ ना तुम क्या बोला बात ना बता। आ मारा मारा लगावा हो भैया। उठ उठ बताओ क्या दिक्कत है तोरा, कौन मार लो बताओ ना, कौन मार लो साले कोई चिया आसपास से गार में फाड़ देली तो फिर कह उठ को हमरा तू कहता उठ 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 क्या भेलो भाई बताओ। भैया हो पहले तो बड़ा मार मारल, कौन पहचान मार लो बताओ हमरा। तोर बनैया कल खस के मीट लालक न हवा साला कहाँ गेलो, गार फाड़ देम साला के गार के बना के खियाम, कहाँ से खियाई हम कान रख ले। बच बच अब जाए ले सरवा खोजे ले,
साला हमने भैंसिया वो साला भाग गई एहू साल के हम खोजे ई साला होय के ना समझ में पेट साला ई खोजे ले हम केनहु जाके रुक। अरे साला तोर पारा में कैसे मकई चढ़ गेलो सब रे? अरे साला तोहर घर वहाँ हमर घर यहाँ हमर पारा कैसे तोहर मकई चढ़ गेलो? अरे साला तू बाजार से मीट लाई है तहिए ना साला तो तोर मीट कैसे चढ़ गेलो रे साला? हैं और तू साला हमरा बहन के मर्डर बहान चोतै हम। अरे साला आज के बाद से साले अगर बहन के हमरा हाथ लगाओ ना तो साले हम जैसे हाथ काट लो बहान के। तो समझ ला कि ना समझ ला? प्रिय दर्शकों, हमारे YouTube चैनल नाट्य कला जत कौली में आप लोगों का स्वागत है।